नमस्ते मित्रों, मैं हूं लक्ष्मण प्रसाद शास्त्री और आप देख रहे हैं आर्षजन चैनल। आज का मेरा विषय है खांसी की आयुर्वेदिक दवा और उसके अद्भुत फायदे। मित्रों, जो साधारण खांसी है उसको साधारण घरेलू औषधियों से ठीक किया जा सकता है। जैसे सूखी खांसी हो तो एक चुटकी हल्दी का पाउडर खा के ऊपर से गर्म पानी पी लें, खांसी ठीक हो जाती है। भोजन करते समय प्याज के छोटे छोटे टुकड़े सलाद के रूप में काट लें और नमक लगा करके बीच बीच में खा लें। ऐसे 2-3 दिन खाने से सूखी खांसी ठीक हो जाती है। परंतु आजकल जो वायरस चला हुआ है कोरोना, इस वायरस में जो खांसी होती है ये खांसी साधारण नहीं है। कोरोना जैसे ही आता है खांसी को साथ लाता है और यह खांसी आसानी से जाती नहीं है। 15 दिन, 20 दिन, महीनों तक कोरोना पीड़ित लोग खांसते रहते हैं, उनकी खांसी ठीक नहीं होती। और एलोपैथिक टैबलेटों से खांसी आसानी से कंट्रोल नहीं हो रही है। परंतु मैं आज आपको आयुर्वेदिक दवा की जानकारी देना चाहता हूं, जिसके सेवन से आप 3 दिन के भीतर पूरी तरह स्वस्थ हो जाएंगे। खांसी से आपको निजात मिल जाएगी। खांसी, कफ, सर्दी जुकाम, हल्का सा शरीर में बुखार, शरीर के टूटने की स्थिति में ये दवा अत्यंत लाभकारी है। सबसे पहले शीतोपलादी चूर्ण की जानकारी दे देता हूँ। ये मेरे पास रखा हुआ है शीतोपलादी चूर्ण। शीतोपलादी चूर्ण डाबर, बैद्यनाथ, पतंजलि, धन्वंतरी, गुरुकुल कांगड़ी, गुरुकुल झज्जर फार्मेसी और अन्य अनेक आयुर्वेद की फार्मेसियाँ इसको तैयार करती हैं। शीतोपलादी चूर्ण आप ले लें और शीतोपलादी चूर्ण को शहद के साथ, ये पतंजलि का शहद है मेरे पास, थोड़ा सा हाथ में अथवा कटोरी में शीतोपलादी चूर्ण डाल लें, ऊपर से 1 चम्मच शहद डाल करके घोल करके और उसको चाट लें। दिन में 5-7 बार चाटें, बीच बीच में 1-1, 2-2 घंटे में। तो 3 दिन में खांसी जो है वो कम हो जाती है और 5 दिन के अंदर जो है खांसी पूरी तरह ठीक हो जाती है शीतोपलादी चूर्ण के सेवन से। अब मैं जो हर्बल कफ सिरप है उसकी जानकारी देना चाहता हूँ। बैद्यनाथ कंपनी के द्वारा निर्मित कासामृत, ये कासामृत मेरे पास है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये कासामृत है। कासामृत की ये शीशी है, ये 150 रुपये में मिलती है। इसकी छोटी शीशी 90 रुपये में मिलती है। आप जो है इसको खरीद लें और इसको जो है 2-2 ढक्कन दिन में 5-6 बार आपने पीना है। शीतोपलादी चूर्ण और कासामृत के सेवन से खांसी पूरी तरह ठीक हो जाती है। दोनों दवा एक साथ भी लें, कोई नुकसान नहीं। घंटा घंटा का गैप करके ले लें, अथवा दोनों में से एक ही दवा मिल जाए, जैसे शीतोपलादी चूर्ण और शहद, इससे भी खांसी ठीक हो जाएगी। और नहीं तो जो है कासामृत, इसका सेवन करें, इससे खांसी पूरी तरह ठीक हो जाएगी।
वैद्यनाथ की जो दवा है और जो ये कफ सिरप है वैद्यनाथ के द्वारा बनाया हुआ, ये तो बहुत ही लाभकारी है। हर्बल कफ सिरप कासामृत आपकी खांसी को जड़ से उखाड़ कर फेंक देगा। आप पूरी तरह 3-4 दिन के भीतर स्वस्थ महसूस करेंगे। तो मित्रों, आयुर्वेद में खांसी की बहुत सारी दवाइयाँ हैं, परंतु मैंने आज जो आपको ये प्रामाणिक सिद्ध दवाइयाँ बताई हैं, इनका आप सेवन अवश्य करें। घर में किसी को भी खांसी है, आयुर्वेद अथवा एलोपैथिक किसी भी मेडिकल में ये दवाइयाँ मिल जाती हैं। दवाइयाँ आपने आयुर्वेद की लेनी है और दवाइयाँ कोशिश कीजिए कि पतंजलि की मिल जाए, कंपनी डाबर की मिल जाए, वैद्यनाथ की मिल जाए। कंपनी की जो दवा है, विशेष करके वैद्यनाथ की जो दवा है, वो अत्यंत लाभकारी है। आप इसका सेवन करें और खांसी ठीक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। आपने मेरी बातों को ध्यानपूर्वक सुना, मैं आपका पुनः धन्यवाद करता हूँ।